أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون آمنت بالله صدق الله العظيم. بالانتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بزرگوں بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں, آج کے درس میں قرآن مجید کتاب حکمت کی سورہ نمبر 6 سورۃ الانعام کی 3 آیات مبارکہ آیا نمبر 148 49 اور 150 یہ شامل ہیں, اور ان آیات مبارکہ میں مشرکین اپنے اوپر کی گئی تنقید کے حوالے سے ایک سوال کیا کرتے تھے, اس کا جواب ہے. وہ سوال یہ ہے کہ جب آقا کریم سید المرسلین حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان تک اللہ کا یہ پیغام پہنچایا کہ جس طرح یہود ہیلے بازیاں کرتے رہے, اللہ کے احکام میں تحریف کرتے رہے, تبدیلیاں کرتے رہے, اسی طرح سے تم ملت ابراہیمی میں تحریف بھی کرتے ہو اور اپنے آپ کو موحد اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا پیروکار بھی کہتے ہو, حالانکہ تمہارے ہر ایک عمل سے شرک کی بو آتی ہے. تو وہ آگے سے کہنے لگے, اچھا سیقول الذین اشرکوا لو شاء اللہ ما اشرکنا, یہ بتائیں کہ ہم بھی یہ کام کر رہے ہیں, ہمارے باپ اجداد بھی یہ سارا کچھ کر رہے تھے, تو اگر اللہ چاہتا تو ہمارے باپ اجداد نہ شرک کرتے, ہم بھی نہ شرک کرتے, ولا حرمنا من شيء, اور نہ ہمارے باپ اجداد خود سے کسی چیز کو حرام کرتے جس کی وجہ سے آپ ہمیں طعنہ دے رہے ہیں, اور نہ ہی ہم کسی چیز کو حرام کرتے. گویا کہ اللہ کا جو قانون مہلت ہے, قانون تمہیل ہے, یا تکوینی جو تشریعی جو نظام ہے, اس کے اوپر اعتراض کر رہے تھے کہ بھائی اللہ چاہتا تو ہم یہ نہ کرتے. تو قرآن مجید کتاب حکمت نے اس کا اس آیہ میں, آیہ نمبر 148 میں اس کا جواب دیا, الزامی جواب دیا, کذالک کذب الذین من قبل, بھائی کسی چیز سے اللہ کا نہ روکنا اس بات کی دلیل تو نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بات پہ راضی ہے اور وہ تمہیں الاؤ کر دیا گیا کہ تم ٹھیک کر رہے ہو. بھائی یہ دنیا دار الامتحان ہے, دار العمل ہے, اس میں عمل کی آزادی, اس میں ہر ایک عمل کا جو نتیجہ وہ نہیں بتایا بلکہ اس کی جزا بتائی گئی کہ بھئی یہ دو راستے ہیں, وَحَدَيْنَاهُمْ نَجْدَيْنِ, یہ سیدھا راستہ ہے یہ برا راستہ ہے, یہ اچھا ہے یہ برا ہے, یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے, یہ حلال ہے یہ حرام ہے, یہ کرو گے تو اس کا اینڈ رزلٹ یہ ہوگا, یہ کرو گے تو اس کی جزا ہے اس کی یہ سزا ہے, یہ بتا دیے گی, باقی عمل کی آزادی دے دے گی سب انسانوں کو. جو فیکلٹیز ہیں کسی بھی کام کو کرنے کے لیے, جو 5 فیکلٹیز صحیح ہوتی ہیں, حواس خمسہ جن کو کہتے ہیں, سب کو دے دیے گئے, اب سب کو آزادی دے دی گئی راستہ بتانے کے بعد. اس کی مثال ایسے ہی علماء نے لکھی ہے کہ ایک جیسے ایک بہت بڑا پتھر ہو اور ایک کھلے گراؤنڈ کے اندر رکھ دیا جائے, اور بادشاہ لوگوں کو اکٹھا کر کے یہ کہے کہ بھئی یہ پتھر کو اٹھانے کا نقصان بہت زیادہ ہے, لیکن اگر کوئی شخص اپنی آزادی سے, اپنے ول اور اختیار سے اس کو اٹھانے کی کوشش کرے گا تو ہم اس کو اٹھانے دیں گے, لیکن اس کا نتیجہ یہ ہے. اب انسان کو منع نہیں کیا گیا, اگر کوئی انسان برائی کے راستے پر چلنا چاہتا ہے تو اس کے سارے اعضاء اس کے تابع ہو جاتے ہیں, ویسا کرتے ہیں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ فرشتہ آ جائے اس کا ہاتھ روک لے, اس کے پاؤں روک لے, اس کو باندھ دے یا اس کو اندھا کر دے, ایسا نہیں ہوتا. کوئی آدمی نیکی کے راستے پر چلنا چاہتا ہے, کچھ اچھا کرنا چاہتا ہے, تو اس کی جتنی فیکلٹیز ہیں, اس کے حواس ہیں, اس کی طاقتیں ہیں, وہ ساری اس کا جو ہے وہ ساتھ دیتی. تو ساری کی ساری بات نیت اور ارادہ ہے. تو فرمایا کہ ان کی یہ دلیل کہ اللہ چاہتا تو ہمیں روک لیتا, اللہ چاہتا تو ہمارے باوجود کو روک لیتا,
तो अब ये इस बात की दलील नहीं है कि ये जो कुछ कर रहे हैं वो सारा कुछ ठीक कर रहे हैं और ये जायज़ है। हालांकि रब्बुल इज़्ज़त का कानून मोहलत है, उसका तकाजा ये है कि इंसानों को ढील दी जाती, उनको बार बार उनकी तरफ कोई डराने वाला, कोई खुशखबरी देने वाला, कोई समझाने वाला, कोई ना भी आए, कोई इंसान ना भी आए, तो इंसान की अपनी ज़िंदगी में कई सारे तजर्बात, कई सारे मोड़, कई सारे मामलात ऐसे आते हैं जो उसको स्ट्राइक करते हैं कि यार तुम जो कर रहे हो ना ये ठीक नहीं है, या तुम जो कर रहे हो ना कोई बहुत बड़ी ताकत है जो हर चीज़ की मालिक है और तुम्हें उसके सामने जवाब देना है, तो तुम्हें उससे डरना चाहिए, तो तुम्हें जो है वो उसकी तरफ रजू करना चाहिए, तुम ठीक नहीं कर रहे। तो इस तरह के कई सारे इंसान के ज़िंदगी में मामलात आते हैं कि जो इंसान के लिए बाइसे नसीहत होते हैं। तो फरमाया कि अब जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अब ये कानून मोहलत होता है, उसका ये मतलब नहीं कि तुम जो कुछ भी करते जाओगे हम उसको जायज़ समझते जाएंगे। कज़ालिक कज़ब अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, साथ ही फरमाया कि महबूब ये कोई नई बात नहीं कर रहे, इनसे पहले वाली अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम की तरफ जो अकवाम थी उनके पास, उन सब कौमों ने भी इसी तरह के उजर बहाने अपनी नाजायज चीज़ों को, हराम कामों को हलाल और जायज़ करने के लिए मुख्तलिफ तरह के वो बहाने जो हैं वो बनाते रहे। सूरह नहल के अंदर भी कमो पेश इसी तरह का मजमून मौजूद है कि वलौ शाअ अल्लाहुम्मा अशरकू वला अशरकना वला आबाउना वला हर्रमना, वहाँ पर भी यही है कि अगर अल्लाह चाहता तो हम शिरक ना करते। फरमाए कज़ालिक फ़अललज़ीना मिन क़ब्लिहिम, इनसे पहले जो लोग थे वो भी इसी तरह के उज़र और बहाने तराशते थे। साथ ही अपने महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी दे दी कि आप इनकी इन बातों से गमज़दा और परेशान ना हो, मगमूम ना हो, अब अपना काम दावत का जारी रखें, जो जायज़ है आप उसको जायज़ कहें, जो हलाल है उसको हलाल कहें, और इनको सीधे काम पर लाने की आप अपनी तरफ से कोशिश करते रहें। इनकी सिरात मुस्तकीम के लिए आप जो है वो अपनी कोशिशों को तर्क ना फरमाएं, बल्कि आप करते रहें, कोई मसला नहीं है। कज़ालिक कज़ब अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम हत्ता ज़ाक़ू बअसना, फरमाया कि इस तरह से झुटलाया उन लोगों ने जो इनसे पहले थे, हत्ता ज़ाक़ू बअसना, यहाँ तक उन्होंने हमारे अजाब को चख लिया। जब अजाब आते या अजाब की निशानी आती है तब उनको पता चलता है कि ओहो ये हमने क्या कर लिया, ये हमसे क्या हो गया। फरमाया कि सबका अकवाम की भी यही सूरत हाल थी। कुल हल इंदकुम मिन इल्मिन फतुख्रिजूहु लना, फरमाया क्या है तुम्हारे पास, आप इनसे कहें क्या तुम्हारे पास कोई इल्म है, फतुख्रिजूहु लना, तुम उसको निकाल के लाओ हमारे सामने। इन तत्तबिउना इल्ला ज़न्ना, तुम सिर्फ और सिर्फ गुमान की पैरवी कर रहे हो, अटकल पच्चू से काम ले रहे हो, वही अंतुम इल्ला तख्रुसून, और सिर्फ बेपर की उड़ा रहे हो, तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है, कोई आसमानी सहीफा नहीं है, कोई तुम्हारे पास मुसद्दिका बात नहीं है, सिवाय इसके कि हमारे अबाउ अजदाद ये कर रहे थे। अबाउ अजदाद का किसी भी काम को करना कभी भी दलील नहीं होती, ये हमेशा मुशरिकीन की दलील रही है। हो सकता है कि उनको मिसअंडरस्टैंडिंग हुई हो सकता है वो अपनी तरफ से इखलास नीयत के साथ कोई काम कर रहे हों, अपनी तरफ से नीयत अच्छी हो लेकिन काम शरीयत के मुताबिक ना हो, तो मामला तो अपडेट होते रहते। तो इसलिए जो है वो हर ज़माने के अंदर कुरान सुन्नत की जो इंटरप्रिटेशन के लिए इंसान का जो बेहतरीन बाएतमाद कोई भी जरिया हो सकता है उसको देख करके इंसान जो है वो अपने आमाल को करता रहे। फरमाया कुल फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा, जाहिर है कि दलाइल दो तरह के हो सकते हैं, एक यह है कि इंसान का ज़ाती तजर्बा हो, मुशाहिदा हो, जहाने दीदा आदमी हो तो उसकी बात की कोई वर्थ होती है, तो इसलिए फरमाया गया कि बताओ कि तुम्हारे पास कोई ऐसा जरिया मौजूद है। कुल फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा, या फिर आपके पास, आप बताओ कि आपके पास कोई आसमानी सहीफा मौजूद है, किसी नबी रसूल का कोई कौल मौजूद है, क्यों तुम इस तरह से अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराते हो। कुल फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा, आप इनसे फरमाएं अल्लाह के लिए पहुंच जाने वाली हुज्जत है, अल्लाह की हुज्जत पहुंच जाने वाली है और मुकम्मल होने वाली है, यानी जो अल्लाह की दलील है हमेशा वो गालिब रहती है, अल्लाह के लोग गालिब रहते हैं, अल्लाह के लश्कर गालिब रहते हैं, और अल्लाह की तरफ आने वाले लोग गालिब रहते हैं, अल्लाह के दलाइल सबसे गालिब होते हैं, अल्लाह का लिखा हुआ सब पे गालिब होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के मुकाबले में किसी की कोई दलील, किसी का कोई तजर्बा, किसी का कोई मुशाहिदा, किसी का कोई मंसूबा कभी भी गालिब नहीं आ सकता। दो तरह की अप्रोचेस होती हैं, एक मटेरियलिस्टिक अप्रोच होती है, एक रियलिस्टिक अप्रोच होती है। जिन लोगों के ऊपर मटेरियलिस्टिक अप्रोच का हलवा होता है वो हमेशा अपॉर्चुनिटीज होते हैं, यानी मौका परस्त होते हैं। सूरत देखी जिस तरफ उसका हलवा जा रहे बस अपनी राय को भी उसी तरफ जो है वो बदल लिए कि फ़लाँ ताकतवर है, फ़लाँ के हाथ में मीडिया है, फ़लाँ की बात जो है वो सारे सुनते हैं मानते हैं, उसके पास ताकत है,
लिहाजा अब दीन इस्लाम की कुरान और सुन्नत की भी ऐसी इंटरप्रिटेशन कर दो कि जो उसके मुवाफिक हो जाए और लोग भी उसकी गुलामी को तस्लीम कर लें। तो अब ये गोया कि ये क्या हो गया, ये अब इंसानों के ऊपर बहुत बड़ा जुल्म हो गया कि आपने उनकी सोच ही तब्दील करने की कोशिश की। जब अल्लाह की ज़ात सबसे ज़्यादा ताकतवर है दुनिया में, तो बड़े बड़े लोग, बड़ी बड़ी तहजीबें आई हैं ज़मीन के ऊपर, अल्लाह ने उनको ताकत दी, कुव्वत दी, इख्तियार दिए, तो क्या उनकी ताकत को मान लें, क्या अल्लाह को छोड़ दें? माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला, क्या उनकी ताकत अल्लाह की ताकत से बढ़ जाया करती है? सबसे ज़्यादा आसान है कुरान मजीद की तालीमात से जब दूर होंगे तो यही कुछ होगा ना। कुरान मजीद क्यों सबका अकवाम की और बादशाहों की मिसालें देते, क्यों फिरौन की मिसाल है, क्यों जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम से टक्कर लेने वाली कुव्वत की, शिकस्त की मिसाल क्यों दी गई, इस तरह से हमान की तबाही की मिसाल क्यों दी गई? यही तो बताया गया है कि भाई माल वाला सबसे ताकतवर नहीं होता, कुव्वत इख्तियार वाला सबसे ज़्यादा ताकतवर नहीं होता। अल्लाह के वादे सच्चे हैं, अल्लाह के रसूल के वादे सच्चे हैं। व इन्ना जुंदना लहुमुल गालिबून, अल्लाह ने यह फरमाया है सूरह साफ़ात के अंदर, हमारे लश्कर ही सबसे ज़्यादा गालिब होते, अल्लाह की हुज्जत हमेशा तमाम होती। चंद दिन, चंद महीने, चंद सालों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी कौम को, किसी शख्स वाहिद को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कोई इख्तियार देते हैं, कोई कुव्वत देते हैं, वो उसकी भी आजमाइश होती है, और जो लोग जिन पर उसकी कुव्वत और इख्तियार चल सकता है उनकी भी आजमाइश होती है कि वो पहचाने कि असल ताकत देने वाला कौन है। क्यों चंद लम्हों की बात होती है, चंद घंटों, दिनों और महीनों की बात होती है, और अल्लाह बड़े बड़े बादशाहों को जलील और रुसवा कर देते। हम रोज़मर्रा अपनी आंखों से देखते हैं कितनी ताकतें, कितनी कुव्वतों वाले किस तरह से जलील और रुसवा हुए और मिट्टी में, ज़मीन में दफन हो गए। लोगों ने मरने के बाद भी जो है वो उनको बुरा भला कहा, ऐसे उनके जराइम थे। तो इसलिए अल्लाह का वादा, अल्लाह की हुज्जत हमेशा तमाम हो करके रहती। तो बड़ा ज़रूरी है कि हम अपने ईमान की हिफाजत रखें, अल्लाह की ताकत से बढ़कर किसी की ताकत को तस्लीम ना करें कभी भी। असबाब के दर्जे में आकर के इंसान को ज़रूरत पड़ती है, लेकिन कभी भी असबाब को इंसान मुसब्बिबुल असबाब से ऊंचा ना जाने कभी भी, ये एक तरह का शिर्क हो जाया करता है। तो फरमाया वइन्ना जुन्दना लहुमुल ग़ालिबून, अल्लाह की हुज्जत हमेशा पहुँच के रहने वाली, अल्लाह के ये वादे लअग़लिबन्ना अना व रसूली, सूरह मुजादला के अंदर, मैं और मेरे रसूल हमेशा गालिब रहते, कभी उन पर दुनिया की कोई ताकत गालिब नहीं होती। तही दामन होते हैं, तही दस्त होते हैं, दुनिया का वालो दौलत नहीं होता, कंज और ख़जाने नहीं होते। और यही मुशरिकीन और कुफार का एतराज़ था हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के ऊपर सूरह फुरक़ान के अंदर कि इसके पास जो है वो कोई ख़जाना क्यों नहीं है, कोई महल्लात क्यों नहीं है। सूरह बनी इसराइल का मुताला करें, वहाँ पर भी यह मौजूद है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कभी भी जो कुव्वत, ताकत और इख्तियार और सरदारी अल्लाह का क्राइटेरिया, वो इल्म और जिस्मानी ताकत है, वो नियतों का अच्छा होना है। माली तौर पर मजबूत होना ये सरदारी की अलामत नहीं होती अल्लाह के यहाँ। अब सूरह बकरा पढ़िए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वक़ाल नबी इन्ना क़द बअथ लकुम तालूत मलिका, तालूत को बादशाह बना दिया लश्कर का। लोगों ने कहा कि इसके पास तो माल नहीं है, वलम युतसअत मिनल माल, मालदार नहीं है, क्योंकि हमेशा से लोग तो मालदार को हमेशा ताकतवर समझते रहे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नबी अलैहिस्सलाम से फरमाया कि आप इन लोगों से कहें इन्नल्लाह अस्तफाहु अलैकुम, अल्लाह ने इसको तुम पर चुना है, सरदारी दी है। इन्नल्लाह अस्तफाहु अलैकुम वज़ादहु बस्तन फिल इल्म वल जिस्म, अल्लाह ने इसको इल्म में और इसी तरह से जिस्मानी कुव्वत में, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन दो चीज़ों में इसको तुम्हारे से फाइक किया है। तो अल्लाह के यहाँ क्राइटेरिया ये है इल्म की बुनियाद पर। फरमाया कि फलिल्लाहिल हुज्जतुल बालिगा, अल्लाह की हुज्जत हमेशा पहुँचने वाली है, सब पर गालिब आने वाली। लोग जो है वो जितना मर्जी वक्ती तौर पर किसी ताकत से मरऊब हो जाए, मगलूब हो जाए, अल्लाह को भुला दे, फरमाया नहीं ऐसा होता नहीं। हुज्जतुल बालिगा, अल्लाह की हुज्जत पूरी। ये हुज्जतुल बालिगा ये वही आया है कि इसी से, इसी लफ्ज़ से इमामुल हिंद शाह वली अल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह की किताब का नाम माखूज़ है, वो इसी आया से है, उनकी बुक भी यही है अलहुज्जतुल बालिगा। हिंदुस्तान के लोगों की सोच को जो उन्होंने तब्दील किया है, यही वजह है कि जितने भी मसालिक हैं उम्मत मुस्लिमा के, उन सब के जो सरखेल हैं, सरचश्मे हैं, जितने सलासिल निकलते हैं, सबसे ऊपर शाह वली अल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह। हमारे ये बर्रे सगीर पाक व हिंद के जितने मदारिस हैं, उनका ताल्लुक चाहे जिस भी मसलक से हो, उनकी आप इल्मी जो विरासत आप पीछे लेकर के जाएंगे, वो लेगेसी का ऊपर का जो डोर और धारा है वो शाह वली अल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की साथ है। तो कोई भी मसलक हो,
उसकी कोई भी सनद, यानी जिसको हदीस की सनद कहते हैं या कुरान मजीद की सनद कहते हैं कि किसने किससे सीखा, तो ये सनद शावरुल्लाह के बगैर हुजूर पाक अलैहिस्सलाम तक पहुंचती नहीं। तो बर्रे सगीर पाक व हिंद का हर एक मुहद्दिस जब भी अपनी सनद बयान करता है, सनद कहते हैं चेन ऑफ नरेटर्स को, कि ये हदीस पाक आगे पहुंचाने का जो मुझे इजाज़त मिली है ये फलां उस्ताद से मिली है, फलां शेख से मिली है, वो अपनी सनद बताएगा कि मुझे फलां शेख से मिली है। तो इस तरह से पीछे जाते जाते हुजूर पाक अलैहिस्सलाम तक वो सनद लेकर के जानी है। मसलन जामिया शरीफिया के अंदर जो शुयूख हैं तो उनकी सनद वहाँ पर जो बच्चा पढ़ेगा तालीम हासिल करेगा उनके शुयूख की सनद हुजूर पाक अलैहिस्सलाम तक 17 वास्तों से पहुँचती है, यानी 1400 साल के अंदर 17 ऐसे वास्ते मौजूद हैं कि बीच में जाकर के वास्ते मिलते मिलते हुजूर पाक अलैहिस्सलाम तक वो सनद पहुँचती है कि ये हदीस पाक सुनी। तो बर्रे सगीर पाक व हिंद का हर एक शख्स जो है वो शावरुल्लाह मुहद्दिस दिल्ली रहमतुल्लाह अलैह की सनद का मोहताज है कि इसके बगैर उनकी सनद नहीं पहुंच सकती। हाँ, अगर कोई शख्स हिंदुस्तान का अगर अरब के किसी आलिम से जाकर के पढ़े तो हो सकता है कि शावरुल्लाह मुहद्दिस दिल्ली रहमतुल्लाह अलैह के अलावा किसी और जरिए से उनकी सनद हुजूर पाक अलैहिस्सलाम तक पहुँच जाए। तो उनका उम्मत के ऊपर बहुत ज़्यादा एहसान है। ये किताब इंतहाई जामिल हुज्जतुल बालिगा, ये पढ़ने के काबिल इंतहाई जामे इस्लामी सियासत मईशत अंदाज एटीट्यूड अखलाकियात समाजियात हर एक के बारे में इसके अंदर से उसूल जो हैं वो अख्स किए जा सकते। फरमाया कि अल्लाह की हुज्जत पहुँचने वाली, अल्लाह की हुज्जत तमाम हो चुकी है। फलाउशा अलहदाकुम अजमाइन, अगर अल्लाह चाहते, अब ये उस सवाल का भी जवाब दे दी, अल्लाह चाहते तो तुम सबको हिदायत दे देते। हिदायत के लिए तो तुम्हारा विल, तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग ज़रूरी है कि तुम सीधे रास्ते पर आना चाहते हो कि नहीं चाहते। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कभी भी फ्रीडम ऑफ च्वाइस तुमसे नहीं छीन। तुम बाजार में जाओ तुम्हें जो है वो वैरायटी ऑफ हर चीज़ की वैरायटी मिलेगी, तुम्हारा इख्तियार है कि तुम कौन सी चीज़ लेते हो। तो इसी तरह से फरमाया कि तुम्हारे सामने हिदायत और गुमराही दोनों हैं, दोनों रास्ते हैं, और अल्लाह ने ज़बरदस्ती तो नहीं की। कुल हलुम्मा शुहदा अकुमुल लजीना, फरमाया कि आप इनसे ये कहें हलुम्मा ले आओ तुम अपने गवाह, अल्लजीना यशहदून, जो आके ये गवाही दें हमारे सामने, अल्लाह हर्रम हाज़ा, बेशक अल्लाह ने इसको हराम किया। फ़इन शाहिदो फ़ला तशद्दमाहु, अगर वो गवाही दे भी दें तो आप इनके साथ गवाना बन जाएं, यानी किसी भी शिर्क के मामले में आप इनके साथ गवाना बने, बल्कि वहाँ उस मामले से हट जाएं, ऐसी मजलिस से, ऐसे मामले से, ऐसे लोगों से जो किसी न किसी अंदाज में शिर्क के अंदर मुब्तला है, शिरकिया जुमले बोलें या शिरकिया अंदाज इख्तियार करें। फरमाया कि आप उनसे किनारा कशी इख्तियार करें। वला तत्तबिउ अहवा अल्लज़ीन कज़्ज़बू, और ना इत्तिबा करें उन लोगों की ख्वाहिशात की जो कि झुठलाते हैं हमारी आयात को। ये अगरचे बज़ाहिर जो है वो वाहिद के सीगे के साथ हुजूर पाक अलैहिस्सलाम से खिताब है कि आप उनके साथ गवाही न दें, आप उनकी पैरवी ना करें, लेकिन आका करीम सैयदुल मुरसलीन हुजूर पाक अलैहिस्सलाम से तो ये तवक्को ही नहीं कोई साहिब ईमान रख सकता। तो मुहद्दिस फुकहाए इकराम रहमतुल्लाह फरमाते हैं मुफस्सरीन कि यहाँ से मुराद होते हैं कि तालीमन लिल उम्मा, उम्मत को तालीम दी जा रही। फरमाया वला तत्तबिउ अहवा अल्लज़ीन, आप ऐसे लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी ना करें जो हमारी आयात को झुठलाते हैं, और ऐसे लोगों की पैरवी मत कीजिए जो आखरत पर ईमान नहीं रखते। वहुम भी रब इम्यादिल, और तीसरी चीज़ वो अपने रब के साथ किसी और को बराबर करते हैं। फरमाया कि ऐसे लोगों की पैरवी मत कीजिए। रब्बुल इज्जत समय तस्लीमन कसीरन اللهم نزل قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن ونجينا من النار بالقرآن يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين صلى الله تعالى